बच्चा का पढ़ने लिखने के लिए पीसी चाहिए था, बजट भी बहुत कम है और मॉनिटर भी नहीं लेंगे, डायरेक्ट टीवी से कनेक्ट कर देंगे। आप भी ठीक करके देता हूँ। जिस बच्चा को वास्तव में पीसी की जरूरत है उसके लिए पीसी बिल्ड करने में मजा आ जाता है। पीसी भले सस्ता क्यों ना हो लेकिन इमोशन तो भरपूर था। तो दोस्त ये कितना सस्ता था इस नंबर पे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ लेना, और नहीं तो वेबसाइट में जाके कैटेगरी वाइज देख लेना। ऐसे इसका कॉन्फ़िगरेशन है i5 का 4th जनरेशन प्रोसेसर, 8 GB का रैम, 128 GB का SSD, और कस्टमर को बस सीपीयू लेना था HDMI के थ्रू डायरेक्ट टीवी में कनेक्ट करके। कीबोर्ड माउस खुद का है। इस पीसी से तो बच्चा अच्छा से पढ़ाई कर लेगा और कंप्यूटर भी सीख लेगा। और हाँ, इसका गिव अवे तो आज डिस्पैच करा देंगे, लेकिन इनका तो पता ही नहीं चल रहा, डीएम भी नहीं आ रहा। कोई जानता है इनको तो मैसेज करने बोलो। और हाँ, गलत कमेंट मत करो दोस्त, कमेंट बॉक्स में पेचकस फेंक के मारेंगे। खत्म।